बहुत मंकीज़ मिलेंगे, अभी आपको दिखेगा वीडियो के अंदर। और ये देखो आप, ग्रीनरी है चारों तरफ, पानी। सो इट्स अ गुड place like for spending a weekend for like 3-4 hours. You can spend a good time here. And moving ahead, yeah, these two friends, we saw them there, and lots of monkeys. Be careful about that. And there is a small temple near this place, and इसकी ब्यूटी को बहुत ज़्यादा enhance कर रहा है। स्टेप्स लेके यहाँ से हमें ट्रैकिंग का वे स्टार्ट करना है। सो यहाँ से हमने ट्रैकिंग स्टार्ट करी है। अमित आन्या को अपने साथ लेके जा रहे हैं, क्योंकि आन्या उस टाइम पे थोड़ा सा ज़िद कर रही थी कि वो उसको वॉक नहीं करना है। बट देन आफ्टर लाइक 3-4 minutes शी सेड लाइक शी कैन वॉक। सो या, this is the track. So sometimes plane is also coming, and some rocks ups and downs were there, but it's not that difficult. It's a